ॐ गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, प्रॉफिट 666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपको सर्दी, खांसी, कफ, साइनस और अन्य नाक से जुड़े हुए रोगों से मुक्ति पाने के एक छोटे से लेकिन आजमाए हुए चमत्कारी रोगनाशक मंत्र के बारे में जानकारी दे रही हूँ। इस मंत्र का प्रयोग साधक खुद के ऊपर या अन्य किसी भी नाक संबंधी जुड़े हुए रोगों से पीड़ित मरीजों को आराम देने के लिए कर सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस रोगनाशक मंत्र उपाय के बारे में मैंने पहले भी जानकारी दी है, लेकिन आजकल के महामारी के अत्यंत कठिन काल में बहुत सारे लोग नाक संबंधित विकारों से त्रस्त हैं और इस कलियुग के दौर में खाने पीने के चीज़ों में बेछूट मिलावट यानी कि एडल्ट्रेशन, यह भी एक प्रमुख कारण है। जिस मंत्र के बारे में मैंने इस वीडियो में बताया है, उसके साथ किसी भी प्रकार की पूजा विधि या अन्य दिशा, आसन, माला इत्यादि का तंत्र जुड़ा हुआ नहीं है और मंत्र प्रयोग छोटा सा होने के कारण कोई भी व्यक्ति इसका प्रयोग खुद पर या अपने किसी भी प्रियजन पर कर सकता है। अब मैं आपको इस मंत्र प्रयोग के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ। आप इस प्रयोग को किसी भी दिन से शुरू कर सकते हो। इस प्रयोग को दिन भर में आप कभी भी एक बार कर सकते हो और रोग से आराम मिलने तक इसे रोज करना है। आपको एक छोटे से गिलास या कटोरे में थोड़ा सा पीने का पानी लेना है और उस गिलास या कटोरे को अपने दाहिने हाथ में पकड़कर आगे बताए हुए मंत्र को 21 बार बोलना है। ऐसा करने से कटोरे में या गिलास में जो जल है वह मंत्र की शक्ति से अभिमंत्रित हो जाता है। मंत्र छोटा सा होने के कारण इसके लिए ज़्यादा समय नहीं लगेगा और मंत्र की गिनती आप अपने उंगलियों से भी कर सकते हो। इसके बाद आपको वह मंत्र अभिमंत्रित पानी पी लेना है, या अगर आप यह मंत्र प्रयोग दूसरे किसी व्यक्ति पर कर रहे हो तो उसे आराम देने के लिए वह पीने का पानी, मंत्र अभिमंत्रित पानी पीने के लिए देना है। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम यम यम घंटाभ्यां नमः। ओम यम यम घंटाभ्यां नमः। ओम यम यम घंटाभ्यां नमः। मैं एक बात आपको वापस बताना चाहती हूँ। अगर आप यह मंत्र प्रयोग करना चाहते हो तो उसे अपनी दवाइयाँ और डॉक्टरी इलाज के साथ साथ करें। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।